हे गाइस, वेलकम बैक टू द बॉलीवुड मिर्ची यूट्यूब चैनल। बॉलीवुड में हॉटनेस के लिए जानी जाने वाली एक्ट्रेस दिशा पटानी अपनी फिल्मों से ज़्यादा अपने हॉट लुक्स के लिए जानी जाती है। एक्ट्रेस आए दिन सोशल मीडिया पर अपनी एक से बढ़कर एक फोटोशूट वीडियो अपलोड करती रहती है। आपको बता दें, एक्ट्रेस अंडरगारमेंट कंपनी कैल्विन क्ले की ब्रांड एम्बेसडर है। उसके चलते एक्ट्रेस कई बार अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर कैल्विन क्ले के अंडरगारमेंट्स को प्रमोट करने के लिए फोटोशूट लुक शेयर करती रहती है। इस बार दिशा पटानी ने जो वीडियो शेयर किया है उसमें दिशा बोनस की सारी हदें पार करती दिख रही है। शेयर की गई वीडियो में दिशा ग्रीन शेड अंडरगारमेंट्स में हॉट पोज देती दिखाई दे रही है। इस लुक को एक्ट्रेस ने ओपन हेयर एंड नो मेकअप से कंप्लीट किया है। दिशा का अंदाज एकदम किसी हॉलीवुड एक्ट्रेस जैसा है। फैंस दिशा के इस बिकिनी लुक को देख एक्ट्रेस के दीवाने हुए जा रहे हैं। ये वीडियो सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हो रहा है। तो चलिए जाते जाते देखते हैं दिशा पटानी के इस बिकिनी लुक की एक झलक।